मध्य प्रदेश में कफ सिरप की घटना के बाद अब छत्तीसगढ़ में साई सरकार भी अलर्ट हो गई है और एक्शन लिया जा रहा है। पेट की दवा ऑफ्लैक्सिसिन प्लस और ऑर्निडाजोल पर भी अब रोक लगा दी गई है। 31 मई 2026 को एक्सपायरी होने वाली है ये दवाएं। तो देखिए, इससे पहले ही प्रतिबंध लगा दिया गया है। रायपुर और बलौदाबाजार के अस्पतालों में दवाएं प्रतिबंधित कर दी गई हैं। सीजीएमएससी के निर्देश पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में दवा पर भी तत्काल प्रतिबंध लगाया गया है। ये दवाएं तत्काल रूप से बंद की जा रही हैं और वेयरहाउस को वापस किए जाने के निर्देश भी दिए गए हैं। जो दवाओं को मेंशन किया जा रहा है, इन दवाओं को अब नहीं बेचा जाएगा और इन्हें वापस वेयरहाउस में भेजने के निर्देश भी दिए जा रहे हैं। हमारे सहयोगी रोहित लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। रोहित, कफ सिरप की घटना के बाद साई सरकार एक्शन मोड में नजर आ रही है और कुछ दवाएं ऐसी हैं जिन्हें तत्काल रूप से बंद किया जा रहा है। बिल्कुल, देखिए, दो दवाएं ऐसी हैं जिनका उपयोग ये था कि वो पेट के संक्रमण को मारती थी, इसके साथ उल्टी दस्त में उपयोग होती थी, जिनका मैन्युफैक्चरिंग डेट 1 जून जो है वो 2024 है और वो उनका एक्सपायरी डेट जो है वो 31 मार्च 2026 रहने वाला था। लेकिन जो विभाग को जानकारी मिली कि इसमें किसी तरीके की गड़बड़ी हो सकती है, जिसको लेकर ये पूरी लॉट को वापस मंगाया गया। हालांकि क्या गड़बड़ी की पुष्टि हो गई है या फिर जाँच रिपोर्ट अभी भेज दिया गया है, जाँच रिपोर्ट सामने नहीं आई है, ये तमाम चीज़ें स्पष्ट नहीं है। लेकिन इनके पूरे लॉट को बुला लिया गया है। खास करके बलौदाबाजार और रायपुर के आसपास के जो पीएचईस हैं, जो तमाम छोटे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, जिला अस्पताल है, मेकाहारा बड़े अस्पताल है, डीकेएस सुपर स्पेशलिटी अस्पताल है, यहाँ तमाम जगहों पर इसकी सप्लाई की गई थी। लेकिन जानकारी ये भी है कि कई जगहों पर इस दवा का जो लॉट पहुँचा था वो पूरा का पूरा उपयोग भी कर लिया गया था। तो कुल मिलाकर अभी इसको लेकर रिपोर्ट लगातार मंगाई जा रही है। साथ ही साथ लॉट को कहा गया है कि जल्द से जल्द वेयर हाउस में वापस भेज दिया जाए। तो कुल मिलाकर कफ सिरप की घटना के बाद छत्तीसगढ़ में लगातार दवाइयों की मॉनिटरिंग की जा रही है। जो दवाई संदिग्ध मानी जा रही है उसके पूरे लॉट को मंगाया जा रहा है। इसके साथ ही आज स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल ने भी ये जानकारी दी है कि किसी भी आदमी, किसी भी व्यक्ति के जान के साथ खिलवाड़ नहीं होगा और जैसे ही जिस दवाई की संदिग्ध, अगर वो संदिग्ध दवाइयां भी लगती हैं, उसके कंटेंट पे अगर किसी तरीके का सवाल होता है तो उसको भी जल्दी से जल्दी वापस मंगाया जा रहा है, ताकि जो विधिवत जांच हो और अच्छी दवाइयां जो हैं वो लोगों को मिल सके। बिल्कुल अंशिका जी, बिल्कुल। देखिए, यहाँ पर ये जो दवाएं हैं इनके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया गया है ताकि आने वाले दिनों में कोई ऐसी दुर्घटना का सामना ना करना पड़े। आपका जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया रोहित।